नॉइस अपनी कलर फिट आइकॉन बज स्मार्ट वॉच को इंडिया में लॉन्च करने वाला है, जो कि देखने में काफ़ी खूबसूरत और बजट फ्रेंडली भी है। ये वॉच फीचर से फुल्ली लोडेड है। इतनी कम कीमत में आपको कई सारे फीचर्स इस वॉच में देखने को मिलेंगे। ये वॉच आती है 9 स्पोर्ट्स मोड के साथ, जैसे कि रनिंग, वॉकिंग, साइकिलिंग जैसे कई सारे फीचर्स इस वॉच में हमें देखने को मिलते हैं। हेल्थ के बारे में बात करें तो इसमें हमें ब्लड ऑक्सीजन मॉनिटर और स्लीप मॉनिटर जैसे कई सारे फीचर्स देखने को मिलते हैं। इस वॉच का सबसे बढ़िया फीचर्स वॉइस असिस्टेंट है, जिसे कि हम गूगल असिस्टेंट और सिरी को भी एक्टिवेट कर सकते हैं। इसमें हमें 1.69 इंचेस की TFT LCD स्क्रीन देखने को मिलती है, जो कि काफ़ी अच्छी कलर्स प्रोड्यूस कर सकती है। इस वॉच की एक और ख़ास बात, हमें इस वॉच में 2 गेम्स भी खेलने को मिलते हैं। ये वॉच हमें 3,499 रुपये में अमेज़ॉन और फ्लिपकार्ट पर देखने को मिल सकेगी।